ये वीडियो हम उन डॉक्टरों के लिए लाए हैं जो नए हैं, नए प्रैक्टिशनर है, नई नई डिग्री किए, यदि वो एमपीडी सीखना चाहते हैं, जिसको हम सिटकी बोलते हैं, सरन बोलते हैं। इस बेस में आप देखो पैर किस तरीके से झटके मार के चल रही है, इस तरीके से इसका यदि आप ऑपरेशन सीखना चाहते हैं तो यह वीडियो उन डॉक्टरों के लिए बहुत शानदार होने वाला है जो नए हैं, नए प्रैक्टिशनर है। यदि आपको सीखना है तो आप इस नंबर पे जो स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं इससे संपर्क करके आप हमसे राय ले सकते हैं और सीधे ऑपरेशन सीख सकते हैं। देखिए आज हम इसमें इसका ऑपरेशन बताएंगे एमपीडी, जिसको कि हम मिडिल पटेला डेस्मोटोमी बोलते हैं, चिटकी बोलते हैं, सरन बोलते हैं, जिसमें पशु के पैर जाम होने लगते हैं, कट कट की आवाज़ आती है, इस पशु में कट कट की आवाज़ आ रही है। ऐसे कई तरीके से ये बीमारी होती है। इसको सही से डायग्नोस करके सही से पालपेट करने के बाद इस लिगामेंट को कट किया जाता है, वरना यहाँ से आप पशुओं को ठीक नहीं कर पाएंगे। हम इसका ऑपरेशन आपको दिखाएंगे, प्रैक्टिकली दिखाएंगे और इसका 2 मिनट में हम ऑपरेशन कर देंगे, यह भी हम आपको दिखाएंगे। यदि आप भी सीखना चाहते हैं तो जल्दी करें, क्योंकि हम इसका ऑपरेशन बहुत ही खड़े खड़े पशुओं में बहुत ही आसानी से सिखाते हैं, जिससे आपको भविष्य में किसी तरह की कोई दिक्कत देखने को ना मिले। हमने इसमें जहलाजिन दिया है जिससे पशु नशे में हो जाता है और इस लिगामेंट को हम आसानी से 11 नंबर की ब्लड लेते हैं और उससे हम कट कर देते हैं। देखिए ब्लेड ऐसी रहती है जो बिल्कुल इशारे से कट कर देती है, कहीं किसी तरह की कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलती है। जब पशु पैर उठाता है उसके पहले ही हम उस लिगामेंट को कट कर देते हैं। ये हमने पालपेट किया और ब्लेड लगाई और बस हम इसको इस तरीके से कट कर देंगे। जब पशु पैर उठाता है इसके पहले ही हम लिगामेंट को कट कर देते हैं। इसके बाद हमें उसको चेक करना है कहीं लिगामेंट कहीं बचा तो नहीं है, यदि बच जाता है तो आपको उसको फिर कट करना है। इस तरीके से हम एमपीटी करते हैं जिससे भविष्य में पशुओं को किसी तरह की कोई दिक्कत देखने को ना मिले और इसका जो लिगामेंट रहता है वो आसानी से कट हो जाता है, तो पशुओं में भी कहीं किसी तरह की कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलती। इस तरीके से हम अगले पैर में भी कर रहे हैं। इसमें दोनों पैरों में थी, अगले पैर में फिर हम इसको कट कर रहे हैं। हम आपको डबल दिखा रहे हैं। इस तरीके से ब्लेड लगाएंगे और बिल्कुल इशारे से कट कर देंगे। इस तरीके से आप यदि एमपीटी करेंगे तो भविष्य में पशुओं में किसी तरह की कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। अब हम आपको इसको चला के दिखा देते हैं। देखिए जो पशु झटके मार रहा था, पैर में कट कट की आवाज़ आ रही थी, आसानी से चलने लगा है, बिल्कुल पैर मुड़ने लगे हैं, कहीं किसी तरह की कोई दिक्कत देखने को नहीं मिल रही है। हम आपको इसको पूरा चला के दिखाएंगे, आप इसको रोक के भी दिखाएंगे। यदि रुकने के बाद भी झटके आते हैं तो एमपीडी का ऑपरेशन सही से नहीं हुआ है, और यदि ऑपरेशन सही हो जाता है तो पशु आसानी से चलने लगता है, कट कट की आवाज़ बंद हो जाएगी। ये हमने इसको रोका है। इसके बाद हम फिर चला के दिखाते हैं। ये देखिए जिस पशु के पैर में कट कट की आवाज़ आ रही थी, झटके आ रहे थे, वो आसानी से ठीक हो चुका है, कहीं किसी तरह की दिक्कत देखने को नहीं मिलती है। तो इस तरीके से आप एमपीडी का ऑपरेशन सीखें जिससे भविष्य में भी आपको कहीं किसी तरह की कोई दिक्कत देखने को ना मिले और पशु मालिक को भी कोई समस्या देखने को ना मिले। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।